बुड़ीगला आसाम मरीगले अनेक खाइबा को पाउनथिले लोके सही पालेनी फिजिक्स वाला अलग पांडे आसाम रे सीधा पहुंची गले। रास्ता नथिला बन्या भितरे पसी लोकों को बांटिले खाद्य वस्त्र सबु किछि। आखिर लुह पोछि पिलांकु धराई देले खेलना लोकों को देले धैर्य। फिजिक्स वाला बा अलेख पांडे को पूरा भारत रे समस्ते जानती हेले आज आसाम रे से जो भाव साहाय्य करने को लोकों को पाखरे पहुंची जाइछंती यहा को देखि आज समस्ते प्रशंसा करुछंती। जो स्थान को साधारण लोके जीवा को डरंती से भली विपद संकुल अवस्था को जाई लोकों को साहाय्य करिछंती। खाद्य सामग्री सबो एमिति बोही नैछंती असहाय लोकों को पाखरे पहुंची सेमानकु खाइबा को दैछंती आ बासन सामग्री सहित खाद्य सामग्री सबु किछि दैछंती आ समस्ते अलेख पांडे को प्रशंसा करुछंती। तबे किछि मास पूर्वे आपण भी देखिथिबे ओडिसा रे जेतेबेले जितुमुंडा सब बोही बैंक को जाइथिले टंका उठीबा पाई भाइराल होइथिला ए खबर आ सेतेबेले 10 लाख टंकार सीधा साहाय्य करि दैथिले अलेख पांडे बाई फिजिक्स वाला। सेतेबेले मध्ये ओडिसा रे अनेक प्रशंसा करा जाइथिला आ एबे देखिबा को मिलिछि आसाम रे केमिति साहाय्यर हाथ बढ़ाइछंती। तबे एठारे कहि रखिबा को चाहिबो आसाम रो शिवसागर गोलाघाट जोराहाट और चैरायद जिला बन्या रे बुड़ी रहिछि जा फल रे 3 लाख लोक प्रभावित होइछंती आ मृत्यु संख्या मध्ये 100 पाखापाखी पहुंची गलानी आ एहारी भितरे फिजिक्स वाला पहुंची एमिति लोकों को साहाय्य करिछंती जो माने भोक विकल रे छटपट होउथिले सेमानक पई एमिति खाद्य धरी पहुंची जाइथिले कारण हजार हजार लोकंकर घर द्वार सब भासी जाइछि। हां आज्ञा केवल आर्थिक अनुदान नुहे किंबा सोशल मीडिया अपील सीमित नाहांती अलेख पांडे स्वयं आसाम गस्त करी प्रभावित अंचलर स्थिति समीक्षा करिछंती और लोकों को साहाय्य करिछंती। से अनेक बन्या प्रभावित जिला एवं रिलीफ कैंप परिदर्शन करी क्षतिग्रस्त परिवार गुड़िक सह कथा होइछंती एवं सेमानकर अभाव असुविधा सब बुझिछंती। तबे ग्राउंड टीम एवं स्थानीय स्वेच्छासेवी सह मिसी से बन्या प्रभावित लोकों को खाद्य सामग्री विशुद्ध पानीय जल जरूरीकालीन जिनिस और प्राथमिक औषध सब बांटी। ए दृश्य देखि पारुथिबे केमिति गाड़ी रे सब बोही नहीं जाउछंती। तबे उपांत एवं प्रभावित अंचल गुड़िकरे सठी भाव में रिलीफ पहुंचीबा पई से स्थानीय रिलीफ टीम सह मिसी कार्य करिछंती आ अनेक वीडियो एवं फोटो मध्य एबे सोशल मीडिया रे भाइराल होउछि। तबे आसाम रे प्रबल बन्या जोगु हजार हजार परिवार गृहहीन होइथिबा बेले व्यापक क्षति घटिछि। ए संकट समय अलेख पांडेंकर एभली साहाय्य समस्तक मन को छुई जाइछि। समस्ते आज तांको शाबाशी देउछंती और प्रशंसा करुछंती। ब्यूरो रिपोर्ट ओडिशा भास्कर।